हेलो दोस्तों। तो आज की वीडियो में हम आज एक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। जैसा कि आपने पिछली बार देखा होगा हमारे वीडियोस में कि हम लोगों ने एक मॉनिटर मंगाया था, तो इस बार अब हम लोगों ने कीबोर्ड मंगाया है उस मॉनिटर से कनेक्ट करके यूज़ करने के लिए। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग देखते हैं। ये कीबोर्ड प्रोटोनिक्स का है। मॉडल नंबर है KI-PAD3 वायरलेस वायर्ड कीबोर्ड। बॉक्स के चारों तरफ यहाँ पे लिखा हुआ है द एलिगेंस ऑफ बेसिक्स। पीछे यहाँ पे कीबोर्ड का फ़ोटो बनाया हुआ है एंड प्रोडक्ट के डिटेल्स हैं। आप चाहें तो इसको पॉज करके आप आगे पढ़ सकते हैं इसके बारे में, मॉडल आईडीएन वगैरह। और इस तरफ लिखा हुआ है ऑडियो, मोबाइल एसेसरीज़, पीसी एसेसरीज़ एंड कार एसेसरीज़। इस तरफ है मल्टीमीडिया हॉट कीज़ हैं, इसमें प्लग एंड प्ले है एंड 10 मिलियन प्लस टाइप लाइफ है इसकी। और इस तरफ भी यही लिखा है। इसमें 1.5 मीटर केबल कॉर्ड केबल है इसका। कंपैटिबल विथ विंडोज़ एंड मैक है एंड 104 की लेआउट है विथ नंबर पैड। इस प्रोडक्ट की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी। तो चलिए आइए खोलते हैं इस डब्बे को। यहाँ मैंने कीबोर्ड को निकाल लिया है। ये कीबोर्ड ऐसे बबल रैप में रैप होके आया था। और ये है इसकी ये पैकेट, इसे भी हटा लिया। बॉक्स को भी थोड़ा साइड पे कर लेते हैं। अब ये है हमारा कीबोर्ड। देखिए कितना स्मूथ है इसके बटन्स। ये वायर्ड है, ये रहा इसका, ये USB इसका पोर्ट है। यहाँ से ये कनेक्टेड है नंबर पैड्स के ऊपर से। यहाँ पे स्टैंड भी हैं दोनों तरफ। इर्रेस्पेक्टिव ऑफ द स्टैंड भी यहाँ पे एलिवेशन काफ़ी सही है इसकी। बिना स्टैंड के भी मतलब आप इसको यूज़ कर सकते हो अपने प्रेफरेंस के हिसाब से। और ये है कीबोर्ड पीछे से, ये रहा आगे से। टाइपिंग भी, साउंड भी काफ़ी स्मूथ है। सब बटन्स भी मतलब ठीक है, अच्छे हैं। प्रेसिंग में भी अच्छा है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं इसे कनेक्ट करके। अब हम आ चुके हैं अपने डेस्क पे और ये रहा हमारा सेटअप। ये था हमारा लैपटॉप, ये था हमारा मॉनिटर। हमें इस कीबोर्ड को लैपटॉप से कनेक्ट करना है। यहाँ से कनेक्ट हो गया, लाइट आ गई है। कैप्स लॉक भी ऑन करके देख लेते हैं। यस, कैप्स लॉक का भी नंबर ऑन हो गया, नंबर लॉक भी ऑन हो गया। फेयर इनफ, बहुत बढ़िया। चलिए तब हमारा कीबोर्ड हो गया है कनेक्ट। अब बस इसे एक ऑनलाइन वेबसाइट पे जाकर चेक कर लेना है कि इसके सारे कीज़ काम कर रहे हैं कि नहीं। फॉर दैट आप एक कोई भी रैंडमली कीबोर्ड टेस्टिंग ऑनलाइन वेबसाइट पे जा सकते हैं। रैंडम कोई भी, ये हमने पहला वाला सिलेक्ट कर लिया है। ये कीबोर्ड ऐसे आ जाएगा। आपने हर बटन को सेलेक्ट करके प्रेस करके, आप जैसे जैसे प्रेस करते जाओ, जैसे मैंने यहाँ पे स्पेस बार दबाया तो वो यहाँ पे ऐसे सिलेक्ट हो जाएगा। तो जैसे जैसे हम कोई भी बटन दबाते जाएंगे वो यहाँ पे होता जाएगा सिलेक्ट। तो ऐसे ही आप चेक कर लेंगे अपना कीबोर्ड। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये कीबोर्ड अच्छा लगा तो आप भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर देंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।